श्री सन फार्मास्यूटिकल कंपनी को साल 2011 में कोल्ड ड्रिप कफ सिरप बनाने का लाइसेंस मिला था। तब से लेकर अब तक ये कंपनी किसी जांच के दायरे में नहीं आई है। कांचीपुरम में एक छोटी सी बिल्डिंग में ये कंपनी चलती थी, जहां ना तो कोई इंफ्रास्ट्रक्चर था और ना ही नियमों का कोई पालन किया जाता था। तो मध्य प्रदेश पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए श्री सन फार्मास्यूटिकल कंपनी के फरार मालिकों पर इनाम घोषित कर दिया है। आरोपियों की गिरफ्तारी में मदद करने वालों को 20,000 रुपए का इनाम दिया जाएगा। साथ ही श्री सन फार्मा कंपनी के फरार मालिकों की गिरफ्तारी के लिए SIT भी गठित की गई है। इसके अलावा मोहन यादव सरकार अब छिंदवाड़ा में घर घर जाकर कोल्ड ड्रिप कफ सिरप की बॉटल्स इकट्ठा कर रही है। सरकार का दावा है कि कोल्ड ड्रिप सिरप की कुल 660 बॉटल्स की सप्लाई हुई, जिसमें से अब तक 446 शीशियां बरामद हो चुकी हैं। वहीं लैब को अपडेशन की बात भी हो रही है।